हेलो फ्रेंड, कभी भी आप गाड़ी सर्विस करने जाए तो आपको मालूम होना चाहिए क्या क्या करना चाहिए। तो आपको जैसा पीछे का ब्रेक लाइनिंग, तो आपको ये क्या करना चाहिए, देखना चाहिए। आपको मैकेनिक वाला बोलते ही रहता होगा कैसे बदलाना सर, बदलाना पीछे का लाइनिंग। तो आपको समझ में नहीं आता पीछे का लाइनिंग बदलाना है तो क्या सही है क्या गलत है। तो आपको सबसे पहले ये देखना, ये थिकनेस देखना। ये थिकनेस मोटा रहा तो ज़्यादा मोटा रहा तो आपको अच्छा है, सही है। जैसा ये गाड़ी का अच्छा है। अब जैसा ये पूरा थिकनेस कम हो गया, एकदम बारीक हो गया, तो आपको क्या करना है, वो बदलाना है। क्योंकि तो ज़्यादा छोटा रहने से क्या होता है, आपका ये जो डिस्क रहता है इसके पीछे का, ये ड्रम, इसमें लाइन्स आ जाता है इसमें, और ये भी ख़राब हो जाता है, वास्ता प्रॉब्लम आ जाता है। इसीलिए थोड़ा सा थिकनेस रहने का डब में बदला दीजिए, आपका पैसा बच जाएगा।